हेलो दोस्तों, मैं हूं सूरज और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। तो आज मेरे साथ है KTM RC 125 और इसमें आपको अंडरवेली एग्जॉस्ट मिल जाता है, तो ये देख लीजिए। और चलिए इसका एक बार एग्जॉस्ट नोट भी सुन लेते हैं। तो पहले इसको न्यूट्रल में करना पड़ेगा। फर्स्ट गियर, न्यूट्रल। अभी सुनते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट।